अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू टॉपिक फैक्ट्री उर्दू। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है रेड लाइट बीपिंग प्रॉब्लम। सबसे पहले हम आपको बीपिंग प्रॉब्लम दिखाते हैं। अब हम लोग चलते हैं इसके सोल्यूशन की तरफ, जो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले तो अपने कंप्यूटर के सिस्टम के इसको खोल लीजिए। उसके बाद आपके सामने मौजूद जितनी भी ड्राइव्स मूवेबल हैं उनको मूव करके उठा लीजिए, मतलब बाहर निकाल लीजिए, ताकि आप लोग इजीली रैम्स तक रीच कर सकें। रैम्स तक पहुंचने के बाद सिंपली आप लोग बारी बारी करके जितनी भी रैम्स आपके कंप्यूटर के अंदर लगी हुई हैं उन सबको निकाल लीजिए और इनको किसी फैब्रिक या साफ़ नरम कपड़े से साफ़ कीजिए अच्छी तरह। इसी तरह बाकी सभी रैम्स को भी निकाल कर साफ़ कर लीजिए और इनके स्लॉट्स को भी साफ़ कर लीजिए, तो ज़्यादा अच्छा रहता है। उसके बाद सभी रैम्स को उनकी अपनी जगह पर वापस लगा दीजिए। अब मैं आप लोगों को रैम लगा कर वापस कंप्यूटर स्टार्ट करके दिखाता हूँ, तो देखिए ठीक होगा स्टार्ट। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप नए हैं, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।